نحمد ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانظر الى اثار رحمه الله كيف يحيي الارض بعد موتها آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين معزز سامعین اکرام ماشاءاللہ آپ سب احباب ایک دو دن سے یہاں موجود ہیں اور محبت والے احباب علماء ان کی گفتگو اور ان کے کلام کو سماعت فرما رہے ہیں دوستو اساں مجھا جے اساں جڑا ہزارے لکھے بلکہ اساں کا ودیق سٹھا سونا سیبتا عقل مند زی ہوش زی ہنر افراد موجود ہیں دنیا میں ایک کا ایک ودیق موجود دوستو یہ اللہ تبارک و تعالی جو کرن کرم ہے جے پانچ پیارے جے صدقے میں پانچ ولی کے صدقے میں اساں اواں کے ہڑی سونی محفل ہڑی سونی جماعت ہڑی سونی مجلس میں اچن دی توفیق بخشی و تو عز من تشا و تو ذل من تشا جن کے چاہے اللہ عزت بخشے عزت اساں سمجھنا ہوں دولت کے عزت اساں سمجھنا ہوں مان ای مرتبے ای شرف ای شان کے لیکن وہ عزت کیڑی ہے جکا اللہ جی نظر میں عزت چورائے تھی بلک وہ عزت وہ گن یا وہ گن وہ صورت وہ شکل وہ کیفیت جن جے کرے تو اسا مالک جے نظر میں پیارا بنجی ونجو ماں سٹھا کپڑا پائے یا بھایا تو ماں سونو تھی ویس یا ماں سونی کہیں کرسی تے وہی سمجھا تو ماں سونو تھی ویس ماں متاہیں مقام تے وہی سمجھا تو معزز تھی ویس اور آپ لوگ یہ سمجھنا شروع کر دیں کہ ہم معزز نہیں ہیں اس لیے کہ ہم نیچے ہیں ہم ذیوقار نہیں ہیں کہ ہم نیچے ہیں ہمیں کوئی امتیاز اور شان حاصل نہیں کہ ہم نیچے ہیں لیکن دوستو بلندی کیا ہے اور اس کا فائدہ کیا ہے اور اس کا نقصان کیا ہے اور انکساری کیا ہے اس کا فائدہ کیا ہے اس کا نقصان بھی کیا ہو سکتا ہے بلندی رفعت شرف شان انسان حاصل کرتا ہے تو خوش کون ہوتا ہے جس کو ہم عرف عام میں بلندی کہتے ہیں جس کو ہم اپنے اس معاشرے میں بلندی کہتے ہیں بڑا نام بڑی شہرت بہت دولت بہت سارے لوگ جس کو ہم بلندی کہتے ہیں ایسی رفعت جب ملتی ہے تو شیطان خوش ہوتا ہے اور رحمان کیسے خوش ہوتا ہے رحمان خوش ہوتا ہے انکساری سے اپنے آپ کو نیچا سمجھنے سے اپنے آپ کو کمتر سمجھنے سے رحمان خوش ہوتا ہے ویسے بھی آپ اور ہم اگر اپنے جسم پر غور کریں تو اس سے بھی ہمیں بڑے سبق ملتے ہیں کسی کو ہم سندھی میں گال چواں کہیں کہ اساں سندھ میں اساں جی ثقافت جو حصہ آ کہیں کہ عزت مرتبہ شان جن چاہیدہ ہوں تو انہیں جا قدم چمدا ہوں انہیں جا قدم چمدا ہوں بابا متھو بھی تو موجود ہے متھے کے بھی چمی سکو تھا ہتن کے بھی چمی ہوئی دعا پر انیاب کے متھا ہیں عزت دینی ہوتی ہے شان دینی ہوتی ہے انہیں جا قدم چمدا ہے
हम किसी को इज्जत शरफ और शान की नजर से देखते हैं तो इंतहाई अदब ये भी होता है कि हम उसके कदम चूम लें। भाई कदम तो एक ऐसा जिस्म का हिस्सा है जिस पर किसी की नजर नहीं होती। हम अगर एक दूसरे को देखते हैं तो आंखों में देखते हैं, अगर हम एक दूसरे को देखते हैं तो पेशानी को देखते हैं, अगर हम एक दूसरे को देखते हैं तो उसके होंठों को देखते हैं, उसके नाक को देखते हैं, उसके चेहरे को देखते हैं, पांव पर किसी की भी नजर नहीं जाती। लेकिन विकार और इज्जत देने का जब टाइम आता है तो सर को नहीं चूमा जाता, पांव को चूमा जाता है। तो दोस्तों ऊपर बैठने से, सर की तरह ऊंचा रहने से मेरी नजर में कोई फायदा नहीं। जैसे कि हम बड़े इब्तला और आजमाइश में हैं कि हमें मोतबर बनाकर ऊपर बिठा दिया गया है, और हम अगर बेवकूफी से ये समझें कि हम वाकई ऐसे हैं तो हम जैसा कोई नादान दुनिया में नहीं होगा, मैं अगर ऐसा समझ। लेकिन हक बात यह है कि आप चूमने के काबिल हैं, आप चूमने के काबिल हैं, आपके जो पांव हमारे आंखों पर है। क्योंकि आप ऐसे इरादे से आए हैं कि आपके इरादे पर मैं कुर्बान जाऊं, आप ऐसे जज्बे से आए हैं कि आपके जज्बे पर मैं कुर्बान जाऊं, आप तो एक ऐसे काफिले की सूरत में आए हैं जो मेरे यार का काफिला है, आप ऐसी ऐसे अंदाज से आए हैं, ऐसे ऐसे कैफियत से आए हैं जो कैफियत जो अंदाज मेरे यार को पसंद है। हालांकि मुझे अपना पता नहीं है कि मैं भी अपने यार की नजर में मोतबर ठहरा या नहीं, लेकिन आपके अतवार, आपके अंदाज, आपका तरीका मुझे कहता है कि ये वो तरीका है, ये वो तड़प है, ये वो दर्द है, ये वो फिक्र है जो मेरे यार को पसंद था, मेरे पीर को पसंद है। तो आपके इस दर्द पर कुर्बान, आपके इस कुर्बानी पर जो माली और जानी आपने पेश की उस पर कुर्बान, जो आपने कदम उठाए उन कदमों पे मैं कुर्बान। के चाह आयुम काफलो भले रो भाया, शाह साहब तो फरमाए के चाह आयो काफलो भले रो भाया पणी जा पेर पणी जा पेर की सलगे। शाह फरमाते हैं जो मेरे महबूब का, मेरे यार का काफिला आया है, उनके साथ में जो आए हैं उनका तो मकाम में क्या बताऊं, जो उनके पांव की मट्टी है वो अपने जिस्म पर मलना चाहता हूं। चंबेली चाया जे मोहनियन पाणसी, पहले वक्त में बड़े बड़े रईस सरदार अपने साथ लोंडियां रखते थे, लोंडियां खिदमतगार औरतें, उनके प्यार के नाम रखते थे, किसी का गुलबू रखते थे, किसी का चंबेली रखते थे। वो सस्वी की किरदार में वो गुफ्तगू कर रहे हैं कि चंबेली चाया, मैं भी अपना नाम जो जो भी है साहबजादा मौलवी आलम मुफक्किर दानिशवर वो नाम में इधर फेंक दू, अलका में उधर फेंक दू, मैं तो चंबेली करवाऊ। जिस तरह एक लोंडी का नाम रखा जाता है जिसको दिल खुश करने के लिए बड़े बड़े रोसा रखते हैं, मैं अपने महबूब की लोंडी बन जाऊं, चंबेली चाया मैं चंबेली कहलवाऊं अगर मुझे भी साथ लेकर चले। तो दोस्तों ऐसे सफर पर आपका निकलना और ऐसे काफिले की सूरत में आना और ऐसी मंजिल पर आना जो कि मेरे मशायख की दरगाह है, मेरे पीर की दरगाह है, जहां उनके कदम लगे हैं यही वो मैदान है जहां आप बैठे हैं। मुझे याद है यही वो जगह है जहां से ये जो ऊपर ये थल्ला बनाया गया है, मैं तो बहुत छोटा था, हमारे हजूर अपने सर पर मिट्टी ढोते थे, ये जो थल्ला जिस पर हम बैठे हुए,
तो दोस्तों ये वो जगह है, बज़ाहिर सादा है, क्योंकि हमारे मशायख सूफिया इकराम फितरत से प्यार करते हैं। बहुत सारे लोग, मैं भी कभी कभी खुद सोचता हूँ, बहुत सारे लोग मुझे कहते हैं कराची में होना चाहिए मरकज, हैदराबाद में होना चाहिए, लाहौर में होना चाहिए, वहां पर बड़े लोग आएंगे। लेकिन सूफिया जो है वो उनका फितरत से प्यार होता है, उनका सादगी से प्यार होता है। जिस तरह अभी आप सुन रहे थे बेदार साहब आपको बता रहे थे, मैं इसी बात पर गौर कर रहा था कि हुजूर पीर कुरैशी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि हम चाहते हैं कि ऐसे जगह मकाम हो जहां पर एक तरफ तो कुछ आबादी हो, दूसरी तरफ जंगल। यहां पर हमारे हजरत तशरीफ लाए तो एक तरफ ये कब्रिस्तान था जहां से लोग भागकर चले जाते थे, डरते थे, और वीरानी थी, गैर आबाद इलाका था, बिल्कुल ही वीरान, लेकिन सुकून था, आराम था। तो दोस्तों वो वही बात आ जाती है, बज़ाहिर ये सादा सा मकाम है, यहाँ आप आ गए हैं, लेकिन ये मकाम इसलिए मोतबर है कि इसका जो मकीन है वो बड़े बुलंद शान वाला है, उस पर अल्लाह का प्यार है उसके साथ, उस पर अल्लाह की नजर है, उस पर आका इनामदार हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर है। तो मैं कह रहा था कि दोस्तों मेरा दिल चाहता है वो जिस तरह वो जिस्म की, और मैं अपने सर और पांव की बात कर रहा था कि पांव को ही इतना एहसास, वो जिसको मकाम और मर्तबा दिया जाता है तो पांव को चूमते हुए उसको मकाम और मर्तबा देते हैं, और फिर नतीजा क्या होता है? अगर लड़ाई और झगड़ा शुरू हो जाए तो डंडे पांव पर नहीं मारे जाते, सर पर मारे जाते। तो भाई हम जैसे लोग हर वक्त डंडों की जद में है, क्योंकि हम ऊंचा रहते हैं इसलिए डंडों की जद, इसलिए कि हम अपने अंदर गुरूर पैदा न कर दें, हम अपने आप को मोतबर न समझना शुरू कर दें, और जो नीचे होते हैं वो हमेशा महफूज और पुरसुकून होते हैं, उनको कोई तकलीफ नहीं होती, उनको कोई परेशानी नहीं होती। तो इस तरह हमारे माशरे में ये कश्मकश लगी हुई है कि मैं और ऊपर जाऊं, मैं और ऊपर जाऊं, मैं और ऊपर जाऊं। दोस्तों कितना ऊपर हम जाना चाहते हैं? इल्म में जाओ, अमल में जाओ, इखलास में ऊपर जाओ, मोहब्बत प्यार और इश्क अल्लाह की और उसके रसूल के इश्क में ऊपर जाओ, अपने पीर की मोहब्बत में ऊपर जाओ, ये और बात है। लेकिन जो हम अपने मुआशरे में जिस रंग ढंग को देख रहे हैं कि नहीं, नाम हमारा ऊंचा हो, चौधरी, वडेरा, साहबजादा, पीर साहब या और अलकाब, कितना ऊपर जाना चाहते हैं? इसकी कोई इंतहा नहीं। जितना ऊपर जाओगे और फिर जब गिरोगे तो हड्डी पसली एक हो जाएगी। अगर इतना ऊंचा नहीं उड़े, कम ज्यादा ऊंचाई पर नहीं तो शायद तकलीफ भी कम, लेकिन जितना ऊंचा आदमी जाने की कोशिश करेगा अपने नफ्स के लिए, अपनी शोहरत के लिए, अपनी अपने मकासद के लिए, तो फिर उसकी गिरने का भी मौका आता है। वो कहते हैं कि एक मरतबा एक दफो एक अल्लाह वारो बेटो हो आवाज थो किरण पुछो बाबा छा थो चयूं सही फलाणो शख्स किरी पियो पाण फरमायो त बाबा बचा थियो बचा चयो वाह शुक्र आहे जो हलंदे किरियो आहे ज़मीन ते किरियो आहे कंहिं यार जी नज़र तां कोन किरियो यार जी नज़र तां किरे हा त तबाह थी वञे हे जे किरियो आहे ज़ाहिरी किरियो आहे त जिस्म जो धक लॻो अथसि इहो सही थी वेंदो पर यार जी नजर तां किरियो त न हेॾां जो रहियो न होॾां जो भली पाण खे फूके भली पाण खे मोतबर बनाए भली दौलत जा अंबार लॻाए कुझु बि करे उन जी का हैसियत कान्हे का अल्लाह जी नज़र में अहिड़ा हज़ारे बादशाह सुल्तान अमीर वज़ीर आया दुनिया छॾे हलिया विया उन्हनि जो को नालो वठण वारो अॼु दुनिया में नज़र अव्हां खे कोन ईंदो बेशक असां कोझा आहियूं बेशक असां कमतर आहियूं असां में एतिरो इल्मु बि कोन मां त शुक्र थो कयां जेको थोरो घणो इल्मु पढ़ियो उहो मूंखां विसरी वियो मां त शुक्र थो कयां मां इन ॻाल्हि जी में ख़ुशि आहियां शायदि इहो थोरी गुंजाइश पैदा थिए मन मोहबत जो थोरो ज़रूरु ॿियो मिली वञे
इन मोहब्बत इन इश्क इन तअल्लुक के मां बजात खुद इन किताबन वारे इल्म का कई गुना वधिक बेहतर समझ सद किताबो सद वरक दर नारकुन रूए दिल रा जान दे दिलदार कुन हजारे किताब हजारे कागज उनके बाहे में उचला बस एक हुक्म कर जो पांजे दिल जे रुख के यार ने करे मारस पे ते तक को फर्क न तो पवे तहां जे ताल्लुक केरी आपका ताल्लुक किस कौम से है किस कबीले से है आपकी शक्ल कैसी है अल्लाह तला की नजर में इसकी कोई हैसियत नहीं है। गोरा है काला है अमीर है गरीब है बड़े खानदान से ताल्लुक रखता है या किसी बड़े खानदान से ताल्लुक नहीं रखता फर्द वाहिद है ये या एक बड़े कुंभे से उसका ताल्लुक है इसकी कोई हैसियत नहीं है। वो कहते हैं पीर कुरैशी रहमतुल्लाह अलैह के मलफूजात को मैं पढ़ रहा था वो फरमाते हैं कि हम खत्म शरीफ के लिए गठलियां जमा कर रहे थे जिस तरह पहले हम जब छोटे होते थे जब भी खजूर खाते थे वो गठली जमा करते चले जाते खसूसन हरमैन शरीफेन की खजूर होती थी उसकी गठलियां जमा करते थे फिर वो गठलियां जमा करके फिर साफ करते थे धोते थे फिर वो खदम शरीफ की जो कनकरियां होती उसमें डाल देते थे। तो फरमाते हैं वो करते करते हम उनमें फिर इंतखाब करने लगे कि गठलियां हैं तो वो अच्छी होनी चाहिए। तो उनमें एक गठली ऐसी नजर आई जो कि साफ नहीं थी और उसकी जो शक्ल और सूरत थी वो इतनी बेहतर नहीं थी वो पेचीदा और बदनुमा नजर आ रही थी। तो हमने उस गठली को यूं उठाया तो फरमाते वो गठली हमसे गुफ्तगू करने लगी। अल्लाह वालों की नजर देखो हम ऐसे हजारों काम करते हैं सोचते भी नहीं है। वो फरमाते हैं गठली मुझे कहने लगी कि ए खूबसूरत अगर मैं बदसूरत हूं तो क्या हो क्यों मुझको तुम अलग करके रख रहे हो अगर मेरी सूरत तुम्हें अच्छी नहीं लगती तो फिर मेरी सूरत को तुम ही खूबसूरत बना दो अगर तुम नहीं बना सकते तो फिर तुम्हें ये तो सोचना चाहिए कि मेरी ये शक्ल किसने बनाई मैंने खुद तो नहीं बनाई। तो फरमाते हैं कि वो गठली की गुफ्तगु सुनकर हमारे आंखों से आंसू रवा हो गए और रोने लगे। सबक मिला एक सबक मिला एक नुक्ता जो जिंदगी में रहनुमाई का काम कर सकता है जो रहनुमाई चाहते हैं उनको इस तरह भी रहनुमाई मिलती है और जो नहीं चाहते वो दलाल सुन सुन कर बहरे हो गए उनको कुछ हिदायत नहीं मिलती। वो कहते उस गठली को हमने आंखों पर लगाया चूमा और उसको खत्म शरीफ की गठलियों के साथ रख दिया। फरमाते थे जब कभी हम ये खत्म पढ़ते थे वो गठली आती थी तो उसको चूमना नहीं भूलते थे कि उसने हमें सबक दिया था उससे हमें रहनुमाई मिली थी उससे हमें रहनुमाई मिली थी उसने हमें सबक दिया था जब भी वो गठली आती थी तो उसको चूमना हम नहीं भूलते थे। तो दोस्तों वो शक्ल और सूरत उस गठली की तो कैसी भी थी लेकिन जो उसके उसमें जो एक तलब और जुस्तजू थी उसने हजूर पीर कुरैशी रहमतुल्लाह अलैह को मुतासर किया कि वो भी चाहती थी कि मैं भी उन तस्बीह उन गठलियों उन कनकरियों के साथ रहूं जिन पर दुरूद सलाम पढ़ा जाता है। तो दोस्तों मोहब्बत अगर आपके दिल में है शक्ल और सूरत कैसी भी हो उससे फर्क नहीं पड़ता। शक्ल और सूरत लिबास को संवारने और सजाने के बजाय हम अपने अंदर तब्दीली पैदा करें। यहां आप देख रहे थे बहुत सारे लोग अपने मोहब्बत में शौक में वजद कर रहे थे कुछ वजद में थे कुछ तवाजुद में थे। कोई तो चीज थी जो इतने सारे लोगों को जिसने मुतहर्रिक कर दिया था जिसने उनके अंदर एक दर्द भर दिया था। मेरा कलाम अगर दर्द से पुर होता तो मेरे भी आंसू न थमते और आपके आंसू भी न थमते लेकिन मैं अफसोस से कहता हूं कि मेरा दिल दर्द से खाली है। मैं चाहता हूं कि वो दर्द मेरे दिल में आ जाए और ज्यादा आ जाए। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को वर्णतात के लिए कम कुछ कम न थे करूबिया। ये दर्द के लिए अल्लाह ने इंसान को पैदा किया है। वो दर्द दर्द ये होता है कि भाई का भी दर्द हो
अपने दोस्त का भी दर्द हो, अपने पड़ोसी का भी दर्द हो, अपने कौम का भी दर्द हो, मुसलमानों का भी दर्द हो, जो गैर मुस्लिम है उनका भी दर्द हो दिल। और ये दर्द किसी मफाद हिर्स तमा की बुनियाद पर न हो, ये खालिसतन लिवजहिल्लाह होना चाहिए। गौसे आजम का वाकया है या किसी और अल्लाह वाले का वाकया आपने सुना होगा कि उनके फर्जंद अर्जमंद मदरसे से फारिग होकर तशरीफ लाए तो मुरीदीन ने मुबारकबाद दी, आपने महफिल मुनाकिद की, अपने मुरीदीन को बिठाया और अपने साहबजादे को फरमाया कि इनको नसीहत करो। वो खड़े हो गए, बड़ी मंतकी अंदाज में, फलसफियाना अंदाज में, बड़ी उम्दा दलायल के अंबार लगा दिए, आयात पढ़ी, अहादीस तिलावत की, सारा मजमा खामोश बैठा, कोई उन पर असर जाहिर नहीं हो रहा था। तो गौसे आजम का वाकया है या किसी और अल्लाह वाले का, तो वो खड़े हो गए और उन्होंने फरमाया, जब वो तकरीर उनके फर्जंद ने खत्म की तो खड़े हो गए और फरमाया, सादा से जुमले थे कि रात हमने दूध रखा था कि सहरी के टाइम वो इस्तेमाल करके हम रोजा रखेंगे, लेकिन रात बिल्ली आई और वो दूध उसने खराब कर दिया, हम सहरी के टाइम जब उठे तो वो दूध था ही नहीं। ये जुमले सुनने थे सारे मजमे पर एक वजद की कैफियत तारी हुई, वो सारे वजद में आ गए, जज्बे में आ गए। आप चले गए, फर्जंद भी आए, उसको बिठाए, आपने फरमाया बेटे तुमने तकरीर की, उसने कहा जी हजरत, जी अब्बाजान। फरमाया देखा तुमने लोगों को, उसने कहा जी, और फरमाया कि मैंने भी कलाम किया, सुना तुमने, जी मैंने सुना, नतीजा उसका क्या मुरतब हुआ लोगों पर, मैंने देखा बड़ा उनमें वजद पैदा हो गया, बहुत जोश आ गया। हजूर ने फरमाया कि तुम्हारे कलाम में तो बड़ी तरतीब थी, हमारा कलाम तो बेरब्त था, कोई स्याबो स्याको सबाक भी नहीं, क्यों हुआ ऐसा तुम बताओ। कल्ला मुझे कुछ पता नहीं। तो हजूर ने फरमाया भाई देखो, मेरे कलाम, मेरा कलाम सादा था लेकिन मेरे दिल में दर्द है, मेरे दिल में दर्द है, उस दर्द का असर था, अल्फाज का असर नहीं था, उस दर्द का असर। तुम्हारा कलाम तरतीब एक दलील बहुत ही उम्दा नफीस तरीके से बयान किया गया, लेकिन तुम्हारा दिल दर्द से खाली है, इसलिए उसका कुछ असर नहीं हो रहा था। ए सोखते जान क्या फूंक दिया मेरे दिल में, है एक आग का दरिया मोजज़ल मेरे दिल में। वो कहते हैं कि अब हमारे हजरत ये शेर पढ़ते थे कि ए सोखते जान तुम तो खुद जलकर मोहब्बत और इश्क में कबाब बन चुके हो, मुझे क्या फूंक मारी है तूने कि मेरे दिल में भी आग सी लग गई है। हम फूंक और दम करवाने के शौकीन होते हैं, लेकिन वो किसी और फूंक की बात कर रहा है, ऐसी उस फूंक की तलब करने वाले बिल्कुल नापैद है। वो दर्द का दरिया एक दर्द का एक दर्द की एक आग दिल में भड़क उठे। तो मैं अर्ज कर रहा था कि ये लोग इस तरह क्यों करें, कोई तो ऐसी चीज थी जो मैंने आयत करीमा तिलावत की, उसमें भी अल्लाह तबारक व तआला ने एक जमीन का तज़किरा फरमाया, फंजुर इला आसार अर्द, फंजुर इला आसार रहमत अल्लाह, देखो अल्लाह की रहमत के निशानियों की तरफ। दुनिया में तो हर तरफ अल्लाह की रहमत की निशानियां बिखरी हुई, लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है उन सब निशानियों से एक निशानी अल्लाह ताला आगे बयान फरमा रहा, कैफ युहयिल अर्द बाद मौतिहा, अल्लाह की निशानियां तो हजार हा लाखों है, कदम कदम पर खुदा की निशानी तुम्हें मिलेगी। एक एक चीज को, ये सामने खेत है गंदम को ले लो, देखो किस तरह ये गंदम, इस गंदम का फसल हमारे सामने बिल्कुल तैयार खड़ा है, इसको काटा जाएगा और फिर इसमें से भूसा अलग किया जाएगा, दाने अलग किए जाएंगे, इससे इसको फिर पीसा जाएगा, आटा बनाया जाएगा, फिर इसको गोंदा जाएगा और फिर इससे रोटी पकेगी,
वो खाने वाले के सामने आएगी। मेरे ख्याल में लाखों में कोई एक भी नहीं होगा कि वो सोचे कि ये कितने मरहलों से गुजर कर ये रोटी मेरे सामने आ गई। इसमें किसी खातून की मेहनत का दखल है, जिसने बड़े प्यार से आटे को गूंदा, रोटी पकाई, जलती हुई आग पर तवे पर उसको रखा, डाला, गर्मी की परवाह नहीं की। उससे पहले किसी काश्तकार ने खून पसीना एक करके इस फसल को उगाया, उसकी हिफाजत की और उसको तैयार किया। फिर वो एक दाना जिसको उसने जमीन पे डाला था और उससे एक खोशा पैदा हुआ था, उसमें से कितने दाने अल्लाह ताला ने पैदा कर दिए। तो ये भी अल्लाह की कुदरत की निशानियां। तो अल्लाह ताला फरमाता है, ये भी निशानी देख लो, यही जमीन वीरान और बंजर पड़ी हुई थी, कुछ उसमें आबादी नहीं हो रही थी, वो बर्बाद और वीरान और बंजर थी, उसमें तो कोई इंसान तो क्या दरिंद परिंद भी आना पसंद नहीं करता था। अल्लाह फरमाता है, मुझे राम आ गया, कैफा युहिल अब मौतिहा, मैंने बारिश बरसा दी, वो मुर्दा जमीन में जैसे जान सी पड़ गई, वो जिंदा सी हो गई, और जिंदगी क्या जाहिर हुई, उसमें से सले पैदा होना शुरू हो गए, उसमें घास उगाई, उसमें दाने, उसमें पौधे उगाए, उसमें गंदम पैदा हो गई, दीगर बेशुमार फसलें उसमें से वो पैदा हो गई। अब जो लोगों ने देखा, अब जो जानवरों ने देखा, अब जो परिंदों ने देखा, वाह वाह ये तो जमीन हरियाली हरी भरी है, तो सबने उधर दौड़ लगा। इंसान भी अपना रिज़्क उसमें से तलाश कर रहा है, परिंदे भी उसमें से अपना रिज़्क ले रहे हैं, दरिंदे भी वहां अपना रिज़्क हासिल कर रहे हैं। तो हमारे दिल भी ऐसे वीरान और बंजर थे, कोई वहां आना पसंद नहीं करता था, लेकिन यहां जब हम पहुंचे, फंजुर इला आसार रहमतुल्लाह, अल्लाह की निशानियों की, रहमत की निशानियों की तरफ देखो, कैफा यू अल्लाह बाद बहुत, हमारे दिल भी मुर्दा थे, बिल्कुल बंजर और वीरान थे, जब यहाँ आए तो खुदा की रहमत को जोश आया, हमारे पीर के सदके में, हमारे मुर्शिद कामिल के सदके में, उसने भी अपनी रहमत की बारिश बरसा दी, और ये वीरान दिल जो है वो जो मुर्दा था वो जिंदा हो गया। इसमें मोहब्बत के सले पैदा हुए, इसमें अखुवत के सले पैदा हुए, इसमें जिक्र का असर पैदा हुआ, उसमें तकवा पैदा हुई, उसमें खशियत इलाही पैदा हुई। तो उसका नतीजा क्या निकला, फरिश्ते भी आना शुरू हो गए। रहमत जहां होती है तो वहां फरिश्ते भी पहुंच जाते, फरिश्ते तो रहमत के प्यासे होते हैं, वहां फरिश्ते भी पहुंच गए, और फिर रहमत की एक निस्बत अल्लाह के प्यारों से भी होती है, खुदा के महबूबीन हमारे मशाइख उनके अरवाह कुदसी भी यहां पहुंच गए। हमारे मुर्शिद कामिल हजरत ख्वाजा खाजगान कुतुब दौरान हुजूर पीर मिठा रहमतुल्लाह अलैह का रूह पुरफतू पहुंच गया, हजूर सुना सही रहमतुल्लाह तआला अलैह का रूह पुरफतू पहुंच गया। जहां रहमत होती है वहां अरवाह कुदसी पहुंच जाते हैं। तो इतनी इतनी अजीम हस्तियों की हम नशीनी का शरफ हमें हासिल हो गया, भाई ये कम क्या कम बात है। चू शह मरा बर्दाश्त अज खाक सजद गर सर बगुजरा नम्ज अफलाक, में तो मिट्टी में पड़ा हुआ था, एक हकीर सा इंसान था, बादशाह जब वहां से गुजरा तो उसने यूं उठाया और मेरी छाती से लगा दिया, कोई नहीं जानता था मुझे, कोई नहीं जानता था, मेरे मुंह पर कोई थूकता भी नहीं था, मैं तो मिट्टी में पड़ा हुआ था, बादशाह गुजरा उसने देखा ये पड़ा हुआ है, उसने उठाकर अपने गले से लगा लिया, अब तो सबकी आंखों का तारा बन गया हूं मैं, तो अब तो मेरा वो शान हो गया है कि मेरा सर आसमानों से भी ऊंचा हो गया, लेकिन ये मेरा कमाल नहीं है, ये मेरी हैसियत नहीं है। अयास कदरे खुद बशनास, मैं अपनी कदर जानता हूं, मैं तो एक हकीर सा ना अहल बेकार इंतहाई कमजोर तरीन इंसान हूं, लेकिन अगर कुछ भी है खूबी तो ये मेरी जाती कोई मेहनत का समर नहीं है, ये मेरी अपने जाती इल्म का कोई असर नहीं है, मेरी जाती कोशिश और जिद्दोजहद का कोई असर नहीं है, ये मेरे पीर की नजर इनायत का असर है कि मुझ जैसा नाअल आदमी अब आपके सामने खड़ा है और आप मुझे देख रहे हैं। तो सिंधी में चवंदा आहिनि जी तनी खे जन जी से कहो उन्हनि जे कदमनि था कुर्बान, मूं जहिड़े नाअल खां कमु वठी सघंदा, माशाला तव्हां त सभु गोहर आहियो, तव्हां त सभु मोती आहियो, तव्हां त सभु हीरा आहियो, तव्हां त इन शइ जी तलाश में आहियो, मां त अहिड़ो बेवकूफ़ ऐं अहमक जो मूंखे इन शइ जी शनास ई कान हुई। अहिड़े बेशनासे माण्हू ते जॾहिं महिरबानी कई अथनि जेके तलाश में आया आहिनि,
जेके घरन के छड़े आया है, जेके पांजे कमन के छड़े आया है, जेके पांजे अहल अयाल के छड़े आया है, उहे किए महरूम रहंदा। दोस्तां रा कुजा कुनी महरूम, तू के बा दुश्मना नजरदारी, तू दोस्तों को कैसे महरूम करेगा है मेरे यार। तू तो इतना मेहरबान है कि दुश्मनों पर भी शफकत कर देता है। तो आप तो इतने प्यारे हैं, आप इतने मुखलिस हैं, इतने अच्छे हैं, मैं क्या कहूं। मेरा तो दिल चाहता है कि अगर मैं शायर होता तो आपकी शान में शेर करता और मैं फैज हासिल करता अपने मुर्शिद का। और जो ये शेर व शायरी हो रही थी वो बात नहीं है, वो आधा गाल कोने का मुख्य पांजी हैसियत की खबर आ जी चवंदा आहिनि त डेडी डे खां पुछो उन बचड़न त हूर कंहिंखे चवंदा आहिनि। डेडी डे खां पुछऊं उन्हनि ॿाहिरि जो निकितियूं उन जा बचा रहे होॾे हुन हूर जो नालो ॿुधो। माउ खां अची पुछऊं डेडी डे खां हूर कंहिंखे चवंदा आहिनि। डेडी डी बि मूं वांगुरु कंहिं ख़ुशफ़हमी जो शिकार हुई, सो लॻी वारो शर्म वारो मुंहुं करे हेॾे मुंहुं करे चई बाबा ख़बर वधी कान्हे, माण्हू शक त मुंह में था कनि। सो दोस्तो मुंहिंजो हाल बि उहो न थियणु खपे जो मां सम्झां वाकई ई मुंहिंजी तारीफ़ बला बिला अगरि मां सम्झां त मां उन महिल त बर्बाद थी वञा हलाक थी वञा अगरि मां इहो सम्झां। ऐं तारीफ़ उन्हनि जी आहे जंहिंजो ही सिलसिलो मूं जहिड़ा हज़ार ईंदा हलिया वेंदा को फ़र्क़ु कोन को। ऐं सिलसिलो क़यामत तक जारी आहे। चिगम दीवार उम्मत रा जो बाशद चू तो पुश्ती मां, चिगम अज मौज बहरा रा जो बाशद नूह किश्ती मां। इस उम्मत को क्या गम है, कुछ गम नहीं है, जब मेरे आका जैसा पुश्तीबान मौजूद है इस उम्मत की दीवार को कोई हिला भी नहीं सकता। जिस कश्ती का मल्लाह नूह हो उस कश्ती को समुंदर दरियाओं के मौजों से कोई गम नहीं है, तूफान उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकते। तो ये मेरे आका की उम्मत है, ये दिन ब दिन बढ़ेगी और इनमें इस दिन ब दिन तरक्की और इस्तेहकाम आएगा। ये और बात है कि हम अभी तक फिरकों में और जमातों में और टोलों में बटे हुए हैं, हम अभी तक अपनी निस्बत उस तरह कायम नहीं कर सके आका इनामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात के साथ जिस तरह कायम करने का हक है। हम दावत नहीं दे सके लोगों को आका इनामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, अल्लाह तआला की जात की तरफ। मुझे फख्र है इस बात पर कि हमारा ताल्लुक सूफिया इकराम के साथ है। जमात अल्लाह हुजूर की उम्मत के बेशुमार खिदमतगार, उनमें से एक सूफिया इकराम का भी टोला। तो मुझे फख्र है कि हम उनसे ताल्लुक रखते हैं, क्योंकि उनका जोर इस पर होता है, उनका जोर इस पर होता है कि औरों की ऐब जोई करने के बजाय, औरों की गलतियां और कोताहियां तलाश करने के बजाय अपने अंदर झांक कर देखो तुम कितने पानी में हो और तुमने अपना हाल क्या बना रखा है। वो तो नहीं है कि औरों को ऐब ढूंढते ढूंढते अपने चेहरे की बदसूरती, अपने अखलाक की कमतरी, अपने बातिन की स्याही को तुम बिल्कुल ही भुला बैठे। और यहां तो किसी ने तुझे नहीं टोका, क्योंकि लोग तुम्हारे पैसों को देख रहे थे, लोग तुम्हारे कपड़ों को देख रहे थे, लोग तुम्हारे जमीनों को देख रहे थे, लोग तुम्हारे गाड़ियों को देख रहे थे, तुम्हारे अंदर को नहीं देख रहे थे। लेकिन याद रखो सूह विन्यायम सूमरा मुझो मेरो मुंह थियो। शासा फरमाते हैं सूह विन्यायम सूमरा मुझो मेरो मुंह थियो, वञण तित पियो जिते हलण ना है उस नदी। ए दोस्त यहां तो लोग तुझे हसीन हसीन कहते हैं। मारवी को उमर कह रहा था कि तुझ जैसी कोई हसीन दुनिया में ही नहीं है, तुझ जैसी हसीन औरत कहीं भी होती तो मैं उसको ले आता, तू सबसे ज्यादा हसीन है, मैं तुम्हें लेकर आई हूं। और मारवी कह रही है कि नहीं नहीं मैंने तो अपना हुस्न खो दिया, उसने जेवरात का ढेर सामने लगा दिया, उसने पोशाकों का ढेर सामने लगा दिया। अमरकोट या उमरकोट अब भी मौजूद है वो महल, शायद उसकी वाकियात अब भी होंगी, मैं भी देखकर आया। ये पहन लो, ये जेवर पहन लो और अच्छी लगोगी, तुम नहा लो। वो न महल में जाती है,
न पलंगों पर बैठती है, न जेवरात पहनती है, न लिबास तब्दील करती है। वो फट्टे पुराने कपड़े जो उसके माँ बाप ने उसको पहनाए थे वो पहनकर एक दरख्त के साय में बैठी हुई। कह रही मैं कहाँ हूँ हसीन, मेरा हुसन तो खो गया, अब मुझे जाना है वहां जहां हुसन के बगैर आदमी की कोई इज्जत नहीं होती, क्योंकि वो अपने अपने पांच मारून के याद पे करे वरी मुको उनन वट वणनो जन उनन वट वींदम तो मुआत पांजो हुस्न जमाल बजाय चुकी है मां कड़ो मु उनन जारो कर। तो दोस्तों यहां तो हम चौधरी भी हैं, वडेरे भी हैं, अकलमंद भी हैं, होशियार भी हैं, जहीन भी हैं, लेकिन वणन तित पियो जिते हलन ना आए हुस्न री के आ कयामत के दिन हम में से कोई जाए और वहां पर जाकर उसको फरिश्ते पकड़ ले वो कहे कि नहीं नहीं मैं तो एमपीए था या एमएनए था या मैं पीर साहब था या मैं साहबजादा था या मेरी जमीनें थी या मेरी जायदादें थी इसलिए मुझे छोड़ दो। क्या फरिश्ते उसको छोड़ देंगे इस वजह से या बारगाह इलाही में इस वजह से उसको रुस्तगारी मिलेगी या इस वजह से मिलेगी कि वो कितना अल्लाह से प्यार करता था और किस कदर हुजूर मेरे आका व मौला आदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता था और किस कदर अल्लाह से डरता था और किस तरह मखलूक खुदा इंसानों से उसका रवैया होता था। इस बुनियाद पर निजात होगी तो वो हुस्न कहां है हम सब जाकर देखें अपने दिल में देखें कहां है वो हुस्न। दुनिया में तो हो गया जो हुआ सो हुआ, आगे क्या होगा। हुजूर तो यही फलसफा हमें सिखाने और समझाने आए थे कि दुनिया बहुत कम है और थोड़ी है, आगे के लिए तुम्हें सोचना चाहिए। तो मैं अर्ज कर रहा था कि सूफिया इकराम कहते हैं कि औरों को देखने के बजाय, औरों के ऐब ढूंढने के बजाय, औरों की खराबियां देखने के बजाय अपनी खराबियां। ख्वाजा अबुल हसन खरकानी रहमतुल्लाह तआला अलैह का के खिदमत में आपका एक खादिम आया, उसको इजाजत मरहमत फरमाई या उसको नियाबत अता फरमाई या उसको दुआ दी या वो खुद इजाजत लेने लगा, तो उसने कहा कि हजूर मुझे कुछ नसीहत फरमाई। तो हजूर ने फरमाया, ख्वाजा अबुल हसन खरकानी रहमतुल्लाह अलैह जिनकी मलफूजात में कली देख रहा था, उसने कहा था कि मुझे दावत इल्लाह की इजाजत दे। उसने क्या कहा, मुझे दावत इल्लाह की इजाजत दे। आपने फरमाया कि भाई देखो, सोचने की बात है, आपने फरमाया भाई देखो अगर तुम मखलूक को दावत देना चाहते हो तो पहले अपने आप को दावत दो, पहले अपने आप को दावत दो। उसने कहा हजूर अपने आप को भी दावत दी जाती है क्या। और फरमाया कि अगर तुम मखलूक को दावत देना चाहते हो और अपने आप को दावत दो। उसने कहा कि अपने आप को दावत दी जाती है। आपने फरमाया हाँ, जब तुम बयान करते हो, औरों को कहते हो, औरों को दावत सुनाते हो, क्या तुमने कभी ये सोचा है कि जब कोई और तुम्हें दावत दे रहा होता है तुम्हें अच्छा नहीं लगता, उसकी बात तुम्हें पसंद नहीं आती, वो कहते हो नहीं मैं सुनाऊं। फरमाते इसका मतलब यह है कि तुम अपने आप को दावत नहीं दे रहे हो। तो दोस्तों ये इसमें बड़ी माना पोशीदा, मुबल्लिगीन तबलीग के लिए निकलें, औरों को मखलूक खुदा को दावत दें, लेकिन कभी भी ये बात मत भूलें कि ऐसा तो नहीं है कि औरों के ऐब व हुनूर में मशगूल होकर अपने जो खराबियां हैं और कोताहियां हैं और बीमारियां उनको हम भुला ही दें। नसीहत औरों को हो रही हो, बल्कि होना तो ये चाहिए कि खिताब ही अपने नफ्स को होना चाहिए। तो ये चंद बातें थी जो मैंने आपके सामने रखी हैं, और अब मैं आखिर में जिक्र का तरीका अर्ज करता हूँ। हुजूर पीर मिठा रहमतुल्लाह ताला अलैह जिसने जिन्होंने सिंध को इस तरीके नक्शबंदी से रोशनास करवाया, उनकी मलफूजात उनके वाकयात कल आप मौलाना इमाम अली साहब की जुबानी सुन रहे थे, मैंने भी सुने थे, जो उनकी मेहनतें उनकी शफकतें सिंध वालों पर रही। हम सारी उम्र अगर गुलामी दें उनकी उनके खानदान की तो हम उसकी शुक्र अदाई नहीं कर सकते। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हुजूर पीर मिठा रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जो उनका उन पर अल्लाह ने जिम्मेदारी लगाई थी वो पूरी करके दिखाई। वो लोगों को बिठाकर फरमाते थे क्या लोगों मैंने तुम्हें अल्लाह का पैगाम नहीं सुनाया, तीन तीन चार चार मरतबा। फिर उनसे पूछते थे अगर सुनाया है तो कहो हाँ। वो गोया कि अल्लाह के सामने अपनी हुज्जत पूरी कर रहे थे। उन्होंने हमें बेशुमार गुमराहियों से निकाला, बेशुमार खराबियों से निकाला,
उन्होंने शरीयत की राह दिखाई, उन्होंने नमाज हमें सिखाई, उन्होंने हमें दीन इस्लाम की हकीकत से रोशनास कराया, उन्होंने हमें अपने अंदर की खराबियों से रोशनास करवाया, उन्होंने दिल में इखलास की दौलत पैदा करने का की तलकीन फरमाई। तो हम दुआगू हैं उनका खानवादा दरगाह रहमतपुर शरीफ कयामत तक आबाद और शाद रहे। हम दुआगु हैं उनके साहबजादगान जो इस वक्त सज्जादा नशीन हैं, अल्लाह ताला उनको उम्र दराज दे, उनके फैज को ता कयामत जारी रखे। हम दुआगु हैं जो उनका खानदान मुबारक दरगाह गरीबाबाद में रौनक अफरोज है। हम जैसे नाल बेकदरों पर शफकत फरमाते हुए सैकुल्ला साहबजादा मोहम्मद दीदे दिल साहब, इनकी वालदा मोहतरमा हमारे हुजूर ख्वाजा खाजगान कुतुब दौरान हुजूर पीर मिठा रहमतुल्लाह ताला अलैह की प्यारी दुख्तर नेक अख्तर, मैं क्या उनके एहसानात बयान करूं, मैं क्या, मुझे तो शर्म सारी होती है जब वो इतने प्यार और शफकतों से हमें नवाजते हैं, मैं तो शर्म से पानी पानी हो जाता हूं। वो तशरीफ खड़ी आया असा गरीबन वट असाने अंगण के सूह बख्शूं असाजे दिलन के सैराब कहूं। अल्लाह उन्हें उम्र दराज करे, अल्लाह उन्हें दर्जात बुलंद करे, अल्लाह उन्हें सेहत बख्शे, अल्लाह उन्हें बच्चन के उन्हें फर्जंद उन्हें पोटन डोटन सभी के खुश आबाद रखे, उनके दीन दुनिया में बरकतों से नवाजे, उनके बुलंद शान रिफतू अता फरमाए। अड़ू ही दुआ जडे भी मां दुआ घुरा पो तो हमेशा मुझी कोशिश आई तो पैर तुम दोस्त ला दुआ घुरा तुम पाछे में लिखी मां ला भी कुछ अल्लाह का घुरा तो मांे हाल की खबर आए तो केतरू बेकार मानू आया, मुझो हाल केतरो खराब आ, केतरो खस्ता, लेकिन मां कुर्बान वजा उन मालिक ता जै मुझे खतान से सर्फ नजर करे पो भी इन इज्जतों से नवाजो आ। खताएं देखता है और अताएं कम नहीं करता, खताएं देखता है और अताएं कम नहीं करता, समझ में कुछ नहीं आता कितना मेहरबान। समझ में कुछ नहीं आता कितना मेहरबान क्यों है, ये तो उनका सदका है जिनकी तरफ हम मंसूब किए जाते हैं, हालांकि वो नस्बत को हमने उसकी उसकी लाज नहीं रखी। अल्लाह आगे हमें शर्म और हया दे उस नस्बत की लाज रखे और अपनी जात और अपनी हकीकत को पहचाने फकीरों, अपने अंदर इनकिसारी पैदा करो। मैं पहले भी अर्ज कर रहा जो नीचे बैठा होता है उसको कभी भी गिरने का खतरा नहीं होता। मैं यहाँ बैठा हूं, मैं यहां से गिरकर वहां तक जा सकता हूं, वहां तक जा सकता हूं, मुझे चोट लग सकती है, लेकिन आप जो नीचे बैठे हुए आपको कोई खतरा नहीं, कोई फिक्र नहीं, कोई गम नहीं। तो इंकिसारी और आजी अल्लाह को पसंद है। वइबादुर रहमान अल्लज़ीन यमशून अलल अर्द हौना वइदा खातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा। अल्लाह फरमाता मेरे बंदे हैं, बंदगी का हक अदा करते हैं, वो यूं हक अदा करते हैं, वो झुक कर जमीन पर चलते हैं, अकड़ कर नहीं चलते, कभी उससे मुंह मारी की, कभी उससे उसके साथ झगड़ा कर दिया, कभी उसको बुरा भला कहा, कभी उस पर तनकीद कर दी, औरों का शेवा होगा। लेकिन हमें अपने पीर ने जो बात सिखाई है वो यही है कि सारे जग सारा जग मैं कनू चंगा मैं जहा बुरा न करूं। अपने एबू को देखो दोस्तों, हम तो बड़े खताकार हैं, किस तरह मालिक हमारा शर्म रखता है, हमारा भरम रखता है, पीर हमारा शर्म रखता है, पीर हमारा भरम रखता है, हमारी सत्तारी की जाती है। तो दोस्तों हम फिर क्यों न इस इनकिसारी इस आजी को अपने लिए जेवर समझे, इससे बड़ा खूबसूरत और कोई जेवर हो नहीं सकता। रिफत मालिक का शान है, बुलंदी मालिक का शान है, इज्जत मेरे हबीब का शान है, मेरे आका का शान है। हम गुलाम हैं, हम बंदे हैं, हम नौकर हैं, हम खादिम हैं, हम खाकपा हैं और हम खाकपा ही रहना चाहते हैं। मेरे लिए वो मैं समझता हूं मेरे लिए बड़े एजाज का दिन होगा कि मैं यहां न बैठूं, मैं आपके साथ बैठूं, क्योंकि मैं कभी भी यहां बैठने के पहले कभी लायक था और मैं अब हूं। मैं एजाज यहां देख रहा हूं, वल्ला बिल्ला यहां देख रहा हूं, इज्जतें मिलती हैं वो यहां मिलती है। दुआ फरमाएं कि ये मेरे दिल की आवाज है और आप सबको तलकीन की जाती है कि शरीयत का इल्म हासिल करें, कुरान मजीद का इल्म हासिल करें और अपने बच्चों को भी इल्म दे और दुनियावी उलूम से भी अपने बच्चों को बेबहरा मत रखें। स्कूल की तालीम भी होनी चाहिए, कॉलेज की तालीम भी होनी चाहिए, अपने बेटों को भी तालीम दे, अपने बच्चियों को भी तालीम दे, वो अच्छे इंसान बन सकते हैं, अच्छे अखलाक वो हासिल कर सकते हैं, अच्छी अच्छी किताबें वो पढ़ सकते हैं।
طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمت. حضور کا فرمان ہے کہ فرض ہے علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور ہر مسلمان عورت پر. علم ایک جامع لفظ ہے. جتنے بھی علوم آج ہمیں یورپ سے یا مغرب سے مل رہے ہیں, میں تو یہ کہوں گا یہ بھی قرآن کے علوم. یہ درخت جو سامنے کھڑا ہے یہ بھی قرآن کا علم ہے, یہ بھی قرآن کی تفسیر ہے. ایک انسان آپ کے سامنے کھڑا ہے وہ خود قرآن کی تفسیر ہے, خود کی قرآن کی نشانی ہے. تو جو جو علوم جو تخلیقات آپ کو نظر آ رہی ہے, یہ الیکٹریسٹی, شامیانے, یہ اسپیکر, یہ کیمرے, یہ سب علوم ہیں. اور یہ سب علوم ان کا منبع مقصد اللہ کی ذات, یہ وہاں سے نکلتے ہیں. تو علم جو ہے تمہیں ہر حال میں حاصل کرنا ہے, چاہے تم بوڑھے ہی کیوں نہ ہو گئے. اور جتنا تمہارا علم زیادہ ہوگا اتنی تمہاری محبت اچھی ہوگی اور صاف ہوگی. لیکن علم پر فخر نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ شیطان نے فخر کیا تھا اور وہ ہمیشہ کے لیے راندہ دربار ہو گیا. علم وہ ہے نہد شاخ پر میں سربر زمین. جب شاخ درخت کی ہوتی ہے, بیری کا درخت ہے, اس میں بیر لگتے ہیں, تو بیر کے بوجھ سے وہ نیچے جھک جاتی. یہ خود نشانی ہوتی ہے انکساری اور عاجزی علم. اور جو خالی اور ٹھلے ہوتے ہیں وہ ڈبے, خالی ڈبے کی طرح, تو وہ اونچے ہی کھڑے رہتے ہیں. اور پھر ان کا حال کیا ہوتا ہے میں پہلے عرض کر چکا ہوں. جب سزا دینی ہوتی ہے تو سب سے جو اونچی جگہ ہوتی ہے وہیں مارا جاتا ہے, سر پر مارا جاتا ہے. سو دوستو, یہ چیز اپنے اندر پیدا کریں. اور میں جو باتیں ایک ترتیب کے بغیر کہہ چکا ہوں, مجھے دعا ہے کہ اگر وہ صحیح ہے مجھے بھی اللہ اس پر عمل کی توفیق دے اور آپ کو بھی. اور ہم دعا کریں اپنے شیخ کامل حضور پیر مٹھا رحمت اللہ علیہ کے فیض کی بلندی کے لیے, ان کی درجات کی بلندی کے لیے, جس طرح میں نے عرض کیا ان کے خاندان کے لیے. آپ سب کے لیے میری دعا ہے, اور آپ کے توسل, میرے پیر کے توسل سے میں اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ ہم مرتے دم تک اس طریقت سے وابستہ رہیں, ہمارے بچے بھی اس طریقت کے غلام بن کر جئیں اور غلام بن کر مریں. فقیروں کی جوتی اٹھانے والے ہوں, فقیروں کی غلامی دینے والے ہوں, فقیروں کو پانی پلائیں, فقیروں کی خدمت کریں, ان کے پاؤں دبائیں, تو میری آنکھیں ٹھنڈی ہوں گی, میرے لیے بڑی خوشی ہوگی. ذکر کا طریقہ کیا ہے؟ یہاں انسان کا دل ہے, وہ طریقہ نقشبندیہ کا ذکر ہے. دل میں ذکر, اس میں ذات کا خیال رکھیں, کھڑے بیٹھے لیٹے سوئے جاگے, وضو ہو یا نہ ہو, سانس آتا جاتا رہے, توجہ دل میں رہے کہ دل ذکر کر رہا ہے اللہ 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 اللہ. یہ قلبی ذکر ہے, یہ توجہ دل میں رکھیں. یہ سلسلے نقشبندیہ کا ذکر, باتیں بہت ہیں بہت ہے, اس لیے میں طویل نہیں جاتا. بس آپ کو یہ ایک وظیفہ, جو پہلے بات آپ کو عرض کی گئی, سب سے بڑی بات نسبت, رابطہ, محبت ہے مرشد کامل کے ساتھ. حضور پیر قریشی رحمت اللہ علیہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ ہمیں الہام ہوا اللہ کی طرف سے. فرماتے من عطا اطاع الشیخ فقد اطاع الرسول, من عطا اطاع الرسول فقد اطاع اللہ. فرماتے الہام ہوا اللہ کی طرف سے, جس نے پیر کی فرمان برداری کی اس نے رسول کی فرمان برداری کی. پھر قریش رحمۃ اللہ, اور جس نے رسول کی فرمان برداری کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. تو یہ تعلق جو ہے یہ بڑا عجیب تعلق ہے. انسان کی جو ایک اہمیت ہے اللہ کی نظر میں, جن اوصاف سے بڑھتی ہے وہ علم سے نہیں ملتی. وہ اوصاف جن کی وجہ سے اللہ کی نظر میں کس کی عزت بڑھتی ہے علم سے نہیں ملتی, وہ اللہ والوں کی نظر سے ملتی ہے. اللہ والوں کی نظر سے ملتی ہے, اور وہ اگر نظر ہم پر بھی ہو جائے تو واللہ ہم تو انمول بن جائیں. تو اس نظر کی تمنا مرتے دم تک کرتے رہیں, اور اس تعلق کو, اس رابطہ کو مرتے دم تک ہم قائم رکھیں. تو وہ ذکر اگر اس تعلق کے ساتھ شامل ہو جائے تو پھر اس کی حفاظت کئی گنا بڑھ جاتی ہے. زبان تعلق کے ساتھ چسپان ہو, توجہ دل میں رہے کہ دل ذکر کر رہا ہے اللہ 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 اللہ. اور مراقبہ کریں روزانہ, یہ میں دوبارہ عرض کروں, یہ سلسلہ نقشبندیہ کا ذکر.
माशाल्लाह सिलसिला कादरिया के मशायख वो भी हमारे लिए हमारे फैज रसा हैं, उनका भी हम एहतराम और अदब रखते हैं, उनसे भी हमारी मोहब्बत और अकीदत है, उनके भी हम खाकपा हैं। लेकिन जो सिलसिला हमें पीर से मिला है वो नक्शबंदी सिलसिला है, उसका जिक्र मैं अर्ज कर रहा हूँ, ये कल भी जिक्र है। हालांकि दीगर सलासल में अव्वल में जिक्र जहरी होता है, आखिर में कल भी होता है, लेकिन हमारे सिलसिले की इब्तदाई कल भी जिक्र से होती है। तो तवज्जो दिल में रखें, खड़े बैठे लेटे सोए जागे, वजू हो या ना हो, कि दिल जिक्र कर रहा है अल्लाह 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 अल्लाह, या मश्क दिल में जिक्र जी पे हमेशा करें। मुराक रुके रोजाना कुछ टाइम वही अखियो बंद करें, मुंह ते कपड़ो विझी समूरो ख्याल दिल में लगायो, दिल में अल्लाह जो जिक्र थी रहो है, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे फैज़ जो इंतजार कयो, सनन जो फैज़ मशायख जे तवसुल सां मुर्शिदे कामिल जे सीने मां असांजे कल्ब में अचे। नमाज पंज वक़्त जमायत सां अदा कयो, शरीयत जे फराइज़ ते पूरो पूरो अमल कयो। असां सभु इहो अहद कयूं त हितां मोटी वञी नमाज में कॾहिं बि सुस्ती न कंदासीं। पंज वक़्त नमाज पाबंदीअ सां, जेके बि दोस्त आहियो ख़वातीन मर्द, नमाज में सुस्ती कॾहिं बि न थियणु खपे, ऐं अहिड़ी तरह सां ज़िक्र में बि सुस्ती न थियणु खपे। मुराक़बो बिला नागा रोज़ाना कुझु टाइम पाबंदीअ सां कयो, ऐं सोबत में अचो वञो। ज़िक्र वारनि जी जेके असांजे सिलसिले आले जा अहबाब फ़क़ीर सादा सूदा आहिनि, उन्हनि सां बि गॾिजी वेहणु, इहो बि कल्ब जे लाइ हिकु सहकल आहे, सफ़ाई। उन्हनि सां सोबत कयो, उन्हनि सां गॾिजी वेहो, ऐं शरीयत ते मुतहर ते अमल कयो। वज़ू कयो त ॾंदण ॾियो, हज़ूर जी सुनत आहे, सतर नमाज़ जो सवाब, दस्तार मुबारक ॿधो, हज़ूर जी सुनत आहे, पंज नमाज़ जो सवाब, सुहारी मुबारक ॿधायो, चइनि अंगुरनि जे बराबरि, हज़ूर जी सुनत आहे। जेतिरी आका इनामदार हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी असां पैरवी कंदासीं, ओतिरो अलाह जो कुर्ब हासिल थींदो। सिगरेट बीड़ी हुको नसवार का बि अहिड़ी आदत न हूंदी, अगरि हुजे त उनखे तर्क कयो, इलायची फोटा दम कराए इस्तेमाल कयो, इनशाला अहिड़ी आदत वेंदी रहंदी। माशाला जेके दोस्त अहिड़नि प्रोग्रामनि खे रिकॉर्ड कनि था, उन्हनि खे वरी ताक़ीद थो कजे त मयार जो ख़्यालु रखनि, छो तव्हां जेकी कुझु सी डी माण्हुनि खे विकिणी ॾियो था त उहे जॾहिं घर वञी हलाइनि था, मूंखे राती तरह सां माण्हुनि चयो आहे त सीडियूं हलनि कोन थियूं। इन जे करे मां ॿ टे दफ़ा हिन ॻाल्हि जी दावत ॾिनी आहे दोस्तनि खे, तव्हां ख़रीद कयो, उन्हनि डायरेक्ट मूंखे फोन कई, असां त ख़रीद कई पर हे सही कोन्हे, त इहा हिकु ईअं करे चइजे त बदनामी। सो ईअं न थियणु खपे, मां उन्हनि खे वरी ताक़ीद थो कयां त उन में जेकॾहिं तव्हांखे चार रुपया, ॾह रुपया, पंद्रहं रुपया, वीह रुपया, सौ रुपया वधीक ख़र्चु करिणो थो पवे, भली कयो, भली वात वरी महांगी विकिणो, असां आहियूं बेवकूफ़, बेकार शइ चालीहनि रुपयनि में वठंदासूं, कम वारी शइ सठि रुपए में न वठंदा, उहा चालीह रुपए वारी शइ घर में पई सड़ंदी, वीह रुपया न सड़ चार पैसा ॾेई शइ सुठी वठिजे। इन करे इहो चइबो त जेकॾहिं तव्हांखे चार रुपया वधीक ख़र्च करणा पवनि था त चार रुपया वधीक ख़र्च कयो ऐं दोस्त ॾियण लाइ तयारु हुजनि, पर शिकायत न मिलणु घुरिजे। सुठो त ईअं हिकु हिकु सी डी खे तव्हां चेक कयो ऐं पोइ उन ते को हिकिड़ो तव्हां मुंहिंजा साइन कयो, मां हिनखे चेक कयो इहा सी डी सही आहे। त जॾहिं बि उनजी शिकायत थिए त उन माण्हू खां पुछे भाउ त उन कीअं चेक कयो, तुंहिंजी साइन थियल आहे त उन कीअं चेक कयो, उनजो ख़ासि ख़्यालु रखो, ऐं जहिड़े फॉर्मेट में उहा सी डी ठाहियो था उहा वज़ाहत हुजे त कीअं हलंदी, मूंखे उन फॉर्मेट जी ख़बर कान्हे का कीअं हलंदी, छा में हलंदी, त उन मुताबिक़ उहा वज़ाहत थियल। ऐं बाक़ी दोस्त ॾींदा आहिनि दावतूं घणियूं, दोस्तो मां ॾाढी कोशिशि कई आहे गुज़िरियल ॾींहंनि में पंहिंजी हीणे हाल आहे, पर उहो दोस्तनि जो एतिरो शौक़ु आहे जो मां त थकिजी पियुसि। हाणे महिरबानी करे जीअं पंजाबी ॼणा ज़रा हथ हौला हथ रखी, मूं ते थोरो हल्को हथु रखो ऐं नाराज़ न थियो। वञा बिपरी निमाज़ पंज पंज ॼणा दावत लाइ वेठा, मां उहो शर्मसार थी वियो, हिकिड़े खे जवाबु, ॿिए खे जवाबु, टे खे जवाबु, दोस्तो इन करे महिरबानी कयो। ऐं तव्हां माशाल्लाह मर्कज़ ते अचो त मर्कज़ ते रौनक थिए। ऐं हज़ूर पीर कुरेश रहमतुल्लाह अलैह जन जे दरबार मुतालिक़ मां पढ़ियो आहे त तनि ॾींहंनि में जॾहिं लारियुनि बसियुनि जी सहूलियत कोन हुई, टे टे सौ माण्हू मौजूदु हूंदा, अहिड़ियूं सहूलियतूं आहिनि। हज़ूर पीर मिठा रहमत लाइ दरबार ते हमेशह रौनक हूंदी हुई, तव्हांखे घुरिजे मर्कज़नि ते अचो, हुते रौनक लॻायो, त जेके परे खां माण्हू हली ईंदा उन्हनि खे फैज़ हासिलु थींदो। बाक़ी इनशाला वक़्तनि सां वक़्तनि प्रोग्राम बि थींदा, पर मां हिकिड़ो पंहिंजे हालात में फिक्रमंद पियो आहियां, जो काफ़ी ज़िमेदारियूं पंहिंजे सिर ते खणी वेठो आहियां। दुआ कयो त उन्हनि मां जान आज़ादु कयां, पोइ जेको हवाले थिए माण्हू हुननि तबलीग जे, मुंहिंजी तमन्ना इहा आहे, अलाह शल इहा तमन्ना पूरी कंदो। दुआ आहे त अलाह ताला तौफ़ीक़ अमल अता फ़रमाए। मां हली नाले जेके दोस्त दुआऊं पढ़णु चाहिनि था, जंहिंजो शौक़ु हुजे पंहिंजे शौक़ सां दुआऊं पढ़ी सघे। بسم الله الرحمن الرحيم آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر
والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله استغفر الله تعالى ربي من كل ذنب وأتوب إليه دعاء خير الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين جامع دعا ہے سبنی دوست اللہ پہریاں بھی ختم شریف وقت دعا کی وئی ہے وری ہن وقت سبنی دوست اللہ دعا ہے ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اور ربنا هب لنا من ازواجنا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا مولانا محمد بٹے جملہ جن دوستن ان محفل کے کامیاب بنن لاڈی رات کوشش کیا انہاں کے آفرین ہو جے تنظیم اصلاح المسلمین جا راکین ممبران پانی تنظیم کے مضبوط بتائیں روحانی طلبہ جماعت جی لائے بھی یہاں بھرپور کوشش کیو یا نوجوانن جی تنظیم یا نوجوانوں کی تنظیم زیادہ بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کر سکتے روحانی طلبہ جماعت کے انعامات حضور عنایت فرمائیں گے غلام مصطفیٰ فرسٹ پوزیشن تقریری مقابلہ ہوا تھا رات اس کی فرسٹ پوزیشن غلام مصطفیٰ صاحب دوسری پوزیشن ابو بکر صاحب محمد محسن تیسری پوزیشن حاصل کرنے والے خوش نصیب ذلے جا جے کے دراہ تو انہاں جو تار سجو مکمل ہو رہا ہے ہم دعا کو ہیں اپ بڑھائیں جو بھی چاہیے انشاءاللہ تقاریر میں بھی یاد دلاتے رہیں نوجوانوں کو ہم توجہ کریں گے جوش جذبے سے یہ بڑا ہے کیڑا دوست